हर हर महादेव। नमस्कार प्रिय भक्तों। आज मैं आपको महाशिवरात्रि की वह प्राचीन और पवित्र कथा सुनाने जा रही हूँ जो भगवान शिव और माता सती के अमर प्रेम, त्याग और दिव्य शक्ति की सच्ची घटना पर आधारित है। इस कथा को अंत तक अवश्य सुने, क्योंकि यह केवल कहानी नहीं, भक्ति का मार्ग है। प्राचीन काल में एक प्रतापी राजा थे, राजा दक्ष। उनकी पुत्री थी माता सती, जो बचपन से ही भगवान शिव की अनन्य भक्त थीं। सती का मन संसार की चकाचौंध में नहीं, बल्कि तप और भक्ति में लगता था। जब सती विवाह योग्य हुईं, तब उन्होंने निश्चय किया कि वे केवल भगवान शिव को ही अपना पति बनाएंगी। उन्होंने कठोर तपस्या की, पर्वतों पर बैठकर, जल त्याग कर, केवल ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए। उनकी तपस्या से तीनों लोग कांप उठे। आखिरकार भगवान शिव प्रकट हुए और सती की भक्ति से प्रसन्न होकर उन्हें अपनी अर्धांगिनी के रूप में स्वीकार किया। देवताओं और ऋषियों की उपस्थिति में उनका दिव्य विवाह संपन्न हुआ। समय बीता। एक दिन राजा दक्ष ने एक विशाल यज्ञ का आयोजन किया। उन्होंने सभी देवताओं को आमंत्रित किया, परंतु भगवान शिव को नहीं बुलाया। जब सती को यह ज्ञात हुआ, तो उनका हृदय व्यथित हो उठा। वे बिना निमंत्रण ही पिता के यज्ञ में पहुंची, पर वहां उन्होंने शिव का अपमान होते देखा। अपने प्रिय पति का अपमान सहन न कर सकी। दुख और अपमान से व्याकुल होकर सती ने कहा, जिस शरीर ने ऐसे पिता के घर जन्म लिया, वह अब मेरे लिए व्यर्थ है। और उन्होंने यज्ञ की अग्नि में प्रवेश कर दिया। जब यह समाचार कैलाश पहुंचा, तो भगवान शिव का हृदय शोक से भर उठा। उनका क्रोध भयंकर तांडव में बदल गया। उन्होंने वीरभद्र को उत्पन्न किया। वीरभद्र ने यज्ञ स्थल पहुंचकर यज्ञ को नष्ट कर दिया। दक्ष का अहंकार चूर हो गया। बाद में शिव ने करुणा दिखाते हुए उसे जीवन दान दिया। समय के साथ सती ने पुनः जन्म लिया, इस बार हिमालय के घर पार्वती के रूप में, और फिर कठोर तप करके पुनः शिव को प्राप्त किया। मान्यता है कि इसी दिव्य मिलन की रात्रि को महाशिवरात्रि कहा गया। इस रात जागरण, उपवास और शिवलिंग पर जल अर्पण करने से सभी पाप नष्ट होते हैं और मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। तो भक्तों, यह थी शिव और सती के अमर प्रेम और त्याग की कथा। महाशिवरात्रि हमें सिखाती है, अहंकार विनाश का कारण है और भक्ति ही मुक्ति का मार्ग है। यदि आपको यह कथा अच्छी लगी हो, तो कमेंट में लिखें, हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।